दोस्तों अगर आपके पास है इन्फिनिक्स हॉट 55G मोबाइल, तो उस मोबाइल में आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो किस तरीके से अपने मोबाइल में मनपसंद के रिंगटोन चेंज कर पाओगे, यही इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपके फ़ोन में सिम 1 रिंगटोन, सिम 2 रिंगटोन, तो जिस सिम की आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो उस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारी रिंगटोन दिख जाएंगी, तो जो रिंगटोन आपको पसंद है उस पर इस तरीके से क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर रिंगटोन चेंज हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से अपने मन पसंद की रिंगटोन चेंज कर पाओगे।